12 महीने होते हैं, एक दिन में 24 घंटे होते हैं, एक वीक में 7 दिन होते हैं, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। इन सब में कोई भी एग्जांपल आप उठा लीजिए, कोई राउंड फिगर नहीं है। 24 घंटे, 7 दिन, 12 महीने, 9 ग्रहों की पूजा करते हैं हम, 10 ग्रहों की नहीं। एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। एक सर्कल कंप्लीट होता है 360 डिग्री, 350 डिग्री क्यों नहीं, कुछ भी राउंड फिगर में नहीं है। तो नेचर ने ही कुछ भी राउंड फिगर में नहीं रखा है, सब कुछ इरेगुलर है। तो फिर हम किसी भी चीज़ को राउंड फिगर में करने की कोशिश क्यों करते हैं? नहीं करनी चाहिए। नेचुरली जो भी डिस्ट्रीब्यूशन है वो बिल्कुल इरेगुलर है, अनइवन है, इवन नहीं है कहीं भी।